क्या आप मेरे हिरन पापा हो? नहीं। फिर क्या आप मेरे हिरन पापा हो? नहीं। फिर क्या आप हो मेरा हिरन पापा? हाँ बेटा, मैं ही हूँ तेरा हिरन पापा। अरे वाह, मुझे तो मेरा रंग वापस मिल गया। क्या तुम मेरा शेर पापा हो? नहीं। फिर क्या तुम मेरा शेर पापा हो? हाँ हाँ बेटा, मैं ही तेरा शेर पापा हूँ। अरे वाह, मुझे तो मेरा रंग वापस मिल गया। क्या तुम मेरा हाथी पापा हो? हाँ हाँ, मैं ही तेरा हाथी पापा हूँ। ये क्या, मेरा रंग वापस क्यों नहीं आ रहा है? पापा पापा तुम रुको, मैं मैजिक करके तुम्हारे रंग वापस ले आता हूँ। लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट पे आई लव पापा लिख दो। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो। अरे वाह, मेरा रंग भी तो वापस मिल गया।